मैं आपको खांसी के लिए कुछ घरेलू उपाय बताने जा रहा हूँ, जो आपको खांसी से बहुत राहत दे सकते हैं। सबसे पहले है शहद। 1-2 चम्मच शहद आप दिन में 2 से 3 बार लें। रात को सोने से पहले यदि आप लेते हैं तो खांसी में आपको ज़्यादा आराम मिलता है। 1 वर्ष से कम आयु के जो बच्चे हैं, उनको आप शहद मत दें। दूसरा उपाय है गुनगुना पानी। दिन भर थोड़ा-थोड़ा गुनगुना पानी आप पीते रहें। इससे गले को भी आराम मिलता है और बलगम भी पतला होता है। तीसरा उपाय है अदरक। अदरक के छोटे टुकड़े को आप चूस सकते हैं और आप अदरक की चाय बनाकर भी पी सकते हैं। चौथा है नमक के पानी से गरारे। 1 गिलास गुनगुने पानी में आधा चम्मच नमक मिलाकर आप गरारे करें। यह आप दिन में 3 से 4 बार कर सकते हैं। इससे गले की सूजन और खराश में आपको बहुत आराम मिलेगा। पाँचवा है भाप लेना। गर्म पानी की भाप 5 से 10 मिनट तक आप लीजिए। ऐसा आप दिन में 2 बार कर सकते हैं। यदि खांसी के साथ आपका नाक भी बंद है, तो इसमें आपको बहुत विशेष लाभ प्राप्त होगा। छठा उपाय है हल्दी वाला दूध। रात को सोने से पहले 1 गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाकर पिएं। सातवां है तुलसी और काली मिर्च। तुलसी के 5-7 पत्ते और 2-3 काली मिर्च उबालकर काढ़ा बना लें और आप इसे धीरे-धीरे करके पिएं। यदि इन उपायों के बावजूद भी लगातार 3 सप्ताह तक आपकी खांसी बनी रहती है, तो आप डॉक्टर से मिलें और अपनी कुछ जांच करवाएं। और एक बात हमेशा याद रखें कि जितनी भी शरीर की समस्याएं हैं, वो मन से जुड़ी हुई हैं। इसलिए सभी समस्याओं को साइकोसोमैटिक प्रॉब्लम्स कहा जाता है। शरीर के साथ-साथ मन का इलाज होना भी ज़रूरी है। इसके लिए ही हमने आर्ट ऑफ ब्लिस प्रोग्राम बनाया है, जिसे आप ऑनलाइन कर सकते हैं। इसकी जानकारी आप दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करके प्राप्त कर सकते हैं।